दोस्तों हर वीडियो की तरह आज मैं खास वीडियो बहुत ही खास वीडियो ला चुका हूँ। दोस्तों आज की हम इस वीडियो में मैंने एक रेफ्रिजरेटर लिया है मार्केट से, उसका कितना प्राइस पड़ा है, क्या उसकी क्वालिटी है, सब चीज़ मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू करने वाला हूँ, फुल अनबॉक्स करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मेरा जो रेफ्रिजरेटर है कैसा नहीं है, हर चीज़ मैं आपको बताऊँगा। दोस्तों बने रहे इस वीडियो में। मैं हूँ अमित सर, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अमित यस ज्ञान। चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलें ना, चलें, चलिए। फ्रिज के बारे में अनबॉक्स करने जा रहे हैं। वो फ्रिज है ये, देख सकते हैं। नहीं दोस्तों, ये फ्रिज नहीं है जिस फ्रिज की मैं बात करने जा रहा हूं। मैंने जोक किया आपसे, ठीक है। दोस्तों हम जिस फ्रिज के बारे में बात करने जा रहे हैं तो वो फ्रिज है ये। ओह नो। हाँ दोस्तों इस फ्रिज के बारे में आपको एक बारीकी से हर चीज में आपको गाइड करूंगा, हर चीज में इसमें बताऊंगा क्या इसमें दिया गया है, क्या क्वालिटी है, क्या इसकी फीचर है, क्या इसकी लुक है, आगे का साइड का सारा चीज मैं आपको दिखाऊंगा। इसमें क्या एसी फिटिंग किया गया है। दोस्तों मैं सबसे पहले इसकी लुक दिखा देता हूँ, आगे का क्या दिया गया है। दोस्तों जैसे नीचे आपको दिखाई दे रहा हो जो फोम दिख रहा है, यानी कि फ्रिज अभी जैसे आया है वैसे का भी न्यू है। हालांकि दोस्तों ये फ्रिज अभी 1 महीना हो गया मेरे घर आए हुए। तो दोस्तों मेरी तबीयत खराब थी जिसके कारण मैं इसका रिव्यू नहीं कर पाया था, इसलिए आज मैं इसको रिव्यू कर रहा हूँ। और बाकी इसको मैं उतना यूज नहीं किया हूँ, वैसे कैसे फ्रिज पड़ा हुआ है अभी। दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो भी बहुत बेहतरीन है। आपको ये जब फ्रिज आप लेंगे तो आपको छोटा महसूस नहीं होगा। यहाँ पे आपको मेन सप्लाई वाली जो 3 पिन है यहाँ पे आपको मिल जाती है। जो इसकी जो मेन सप्लाई आती है इस रेफ्रिजरेटर में, यहीं से आती है। ओके, सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों ये कंपनी कौन सी है। तो दोस्तों मैंने जो रेफ्रिजरेटर लिया है मैंने पैनासोनिक का लिया है। जो पैनासोनिक कंपनी होती है आपको मालूम है, इसकी रेफ्रिजरेटर बहुत आते हैं, इसकी इलेक्ट्रॉनिक सामान भी बहुत आते हैं। अपना फ़ोन भी बनाता है, एंड्रॉयड फ़ोन बनाता है। दोस्तों मैंने जब दुकान पर गया था रेफ्रिजरेटर लेने के लिए, दोस्तों मैंने सोचा था कि वायरपूल इस टाइम गोदरेज बहुत चल रही है, काफ़ी लोगों में चर्चित है, वायरपूल और गोदरेज का लूँगा। लेकिन जब मैं दुकान पर गया दोस्तों वायरपूल और गोदरेज का जो रेफ्रिजरेटर है मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। हालांकि प्राइस बहुत ही ठीक ठाक थे, इससे भी कम का प्राइस था गोदरेज का और वायरपूल का। काफ़ी लोग वही खरीद रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं लोगों के कहने पे नहीं जाता हूँ, कोई भी सामान अपनी इच्छा अनुसार खरीदता हूँ। सबसे पहले उसको सर्च कर लेता हूँ, देख लेता हूँ, फिर उसके बाद से मैं खरीदता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पैनासोनिक का लिया। दोस्तों ये जो पैनासोनिक का मैंने लिया है इसका रेड कलर भी वहाँ पे था, ब्लैक कलर भी था, लेकिन मैंने सोचा कि इससे कुछ अलग लूँ। तो एक नज़र मेरी साइड में पड़ी जो पर्पल कलर का था। तो इसकी डिजाइनिंग लुक मुझे बहुत ही बेहतरीन लगी, खास करके जो इसका कलर मुझे अच्छा लगा। और ये जो डिज़ाइन दिया है वायरपूल और गोदरेज में आपको नहीं मिलेंगी, मैंने यही पसंद किया और मुझे काफ़ी बेहतरीन लगे। एक चीज़ आपको इसमें इस रेफ्रिजरेटर में मुझे नहीं मिले हैं, वो चीज़ की कमी रह गई है लॉक। अगर मान के चलिए यहाँ पे लॉक एक रहता है हर रेफ्रिजरेटर में। दोस्तों हर रेफ्रिजरेटर में अगर हर चीज़ मिल जाए तो आपको वहाँ पे कोई कंपनी दूसरी बिकेगी ही नहीं, इसलिए हर चीज़ में कुछ ना कुछ कमी रह जाती है। दोस्तों मेरे घर में कोई छोटा मोटा बच्चा नहीं है यहाँ पे रेफ्रिजरेटर को बार बार खोलने के लिए, क्योंकि जो घर में छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए जाए तो देखभाल किया जाता है कि लॉक वाला सुविधा रहता है। तो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, मिठाई उठाई रखिए तो खोल के बार बार परेशान करते हैं। तो मेरे घर में कोई छोटा बच्चा नहीं है, तो मेरे घर में मैं ही छोटा बच्चा हूँ ना। तो दोस्तों मैं यहाँ पे रसगुल्ला तो खाऊंगा नहीं फिलहाल मैं खोल कर। दोस्तों यहाँ पे मजाक किया दोस्तों मैंने। दोस्तों यहाँ पे लॉक नहीं मिलेगा। जो इसकी जो ओपन करने वाली जो सिस्टम दिया गया है काफ़ी बेहतरीन आपको मिल जाते हैं, पूरी प्रोफेशनल लुक के अनुसार, और पतली कलर से मिल जाती है और काफ़ी लॉन्ग है। इसमें का जो मुझे डिजाइनिंग ये है वो काफ़ी बेहतरीन लगा। आगे चलते हैं दोस्तों, वीडियो बहुत तो लॉन्ग हो रही है, ठीक है। दोस्तों इसका लुक मैं आपने देख ही लिया। दोस्तों यहाँ पे आपको ओपन करना होगा, इसको आपको ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पे कोई लॉक की सुविधा नहीं मिलती है, ठीक ना। पैनासोनिक कंपनी है, 3 की रेटिंग मिल रही है, यहाँ पे 10 साल की वारंटी मिल रही है। और इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक बर्फ़ जमाने के लिए आपको पैड मिलते हैं, इसमें पानी रख देते हैं तो यहाँ बर्फ़ जम जाएगी। फिर एक ये ऊपर बॉटल रखने के लिए, यहाँ पे बॉटल रखने के लिए, फिर यहाँ पे रख सकते हैं बॉटल। और यहाँ पे दोस्तों एक और चीज़ मिलता है, एक्स अगर आपको रखना है तो यहाँ पे एक्स रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। 6 अगर आपको एक्स रखना है 6 रख सकते हैं। ओके, नीचे आते तो आपको बॉटल कैरी करने के यहाँ पे मिल जाता है, फिर एक और नीचे मिल जाता है, एक और नीचे आपको 1.5 फुट की साइज मिल जाती है, जो आपकी लॉन्ग अगर बॉटल होती है उसको 2 लीटर की यहाँ पे रख सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे देखते हैं, वीडियो थोड़ी लॉन्ग हो रही है। दोस्तों ये सबसे मेन फीचर जो होता है यही होता है, अगर आपको कोई सामान जल्दी से
कूलिंग करना है तो दोस्तों इसमें आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे एक सिस्टम दिया है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे मिनिमम का, फिर यहाँ पे मीडियम का, यहाँ पे मैक्सिमम का हो जाएगा। इसको आप कम बेसी करके यहाँ पे ज़्यादा कूलिंग कर सकते हैं। अगर आपको टेम्परेचर हाई चाहिए का या फिर कंट्रोल करने के लिए, यहाँ पे होता है टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए, ओके। और यहाँ पे 10 वाट का यहाँ पे लाइट दे दिया जाता है। जैसे ये फ्रिज मतलब ऑन करेंगे तो यहाँ पे लाइट जलेगी जो पूरी फ्रिज में आपको दिखाई देगी। फिर एक नीचे आता है आपको, यहाँ पे एक और आपको कैरी करने के लिए मिल जाता है। जो जगह दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो काफ़ी जगह है, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आप रख सकते हैं। और फिर नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको ग्लास की एक बहुत हैवी आपको मिल जाती है पैड, जिस पे आप आराम से कोई भी सब्जी वब्जी कुछ भी रख सकते हैं। फिर नीचे आते हैं, इसको कम बेसी भी कर सकते हैं बढ़ाने के लिए। इसको निकाल के नीचे वाला में लगा सकते हैं, फिर नीचे वाला में लगा सकते हैं, फिर उसके नीचे वाला का ये आपको दिया ऑप्शन है आप लगाने के लिए। ये भी दोस्तों यहाँ पे एक पैड मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो ये नीचे वाला, इसमें फ्रेश अगर आपको सब्जी रखनी है तो यहाँ पे आप अगर सब्जी रखना है तो यहाँ पे आप रख सकते हैं, ठीक ना। यहाँ पे 1 फीट की आपको इसमें जगह मिल जाती है, हालांकि और कुछ नहीं है। और इसको थोड़ा बड़ा कर दिया होता, लेकिन यहाँ पे पीछे जो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये वाला, इसके नीचे आपको जो पीछे से आपको एसी देखने को आपको मिल जाएंगी। इसी में सेटिंग, इसी में जो एसी है फिटिंग किया गया है, ओके। तो दोस्तों यही था मेन, बाकी मैंने आपको बता ही दिया। दोस्तों इसमें जो एसी फिटिंग किया गया है वो है NR AC21 SB X1। तो अगर मान के चलिए कोई गाड़ी है, अगर उसका इंजन ही आपको मान लीजिए खराब मिल जाता है तो कितना भी करोड़ों का अगर आप गाड़ी ले लो उसका कोई मतलब नहीं बनता है दोस्तों। एसी जो ये रेफ्रिजरेटर है, मैं कितना भी महंगा ले लूँ, लेकिन अगर ये ठंडा ना करे, कूल ना करे सामान को, तो कोई मतलब नहीं हुआ यहाँ पे लिए हुए। लेकिन हर दोस्तों सामान को सबसे पहले जरूरी होता है इस रेफ्रिजरेटर को जानने के लिए यहाँ पे एसी कौन सा फिटिंग किया गया है, क्योंकि एसी का ही मेन काम होता है इसको कूल करने के लिए। अगर एसी आपको अच्छा नहीं मिलता है तो ये रेफ्रिजरेटर सिर्फ देखने लायक मिल जाएगी, बाकी इसमें कुछ काम नहीं होगा। तो इसमें सबसे जरूरी होता है एसी होता है, ओके। दोस्तों वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताइएगा और लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।